नमस्ते दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको चॉकलेट केक की रेसिपी सिखाने जा रही हूँ। तो सिखाने से पहले आपको बता दें, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे लाल बटन पे प्रेस करें तो मेरे वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए अभी बनाते हैं। पहले मुझे चाहिए 1/4 कप मैदा। यहाँ पे मैंने ले लिया है 1/2 कप कोको पाउडर। ये अनसॉल्टेड कोको पाउडर है, ठीक है। अभी ये ले लिया है 1 कप शुगर पाउडर। चीनी को आप मिक्सी में पीस लोगे तो ऐसा ही रहेगा। फिर मुझे चाहिए 1 कप वेजिटेबल ऑयल, 1 अंडा, और यहाँ पे मैंने इंस्टेंट कॉफ़ी पाउडर लिया है 1 चम्मच, और यहाँ पे ले लिया है 1/2 छोटा चम्मच बेकिंग सोडा और 1 बड़ा चम्मच बेकिंग पाउडर, और यहाँ पे मैंने 1/4 चम्मच ले लिया है नमक, और यहाँ पे चाहिए 1 छोटा चम्मच वैनिला एसेंस। तो चलिए अभी बनाते हैं। पहले यहाँ पे ले लेते हैं एक बाउल, और अभी एक एक करके ड्राई इंग्रेडिएंट जो है वो पहले छान लेते हैं। तो पहले ले लेते हैं 1/4 कप मैदा। यहाँ पे मैंने ले लिया है, तो इसको मैं अच्छे से चल लूँगी, ठीक है। छान लूँगी, आप देख सकते हो यहाँ पे, ताकि कोई लम्स या दाने जैसा कुछ ना हो। अभी डाल देंगे, मैंने यहाँ पे लिया था आधा कप कोको पाउडर। ये मीठा कोको पाउडर नहीं है, ये अनसॉल्टेड है। तो इसको भी अच्छे से क्या करेंगे, छान लेंगे, क्योंकि अगर आप ड्राई इंग्रेडिएंट को छान नहीं लोगे तो केक का जो बैटर है वो अच्छे से नहीं बनेगा। तो ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे थोड़ा सा लम्स है, तो इसको हम यूज नहीं करेंगे। अभी डाल देंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा, ठीक है। अभी डाल देंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर। ये बेकिंग सोडा एंड बेकिंग पाउडर आप ज़्यादा पुराना मत यूज़ कीजिए, क्योंकि इसके इफेक्ट थोड़ा कम हो जाते हैं। अभी डाल देंगे सॉल्ट। आप यहाँ पे देख सकते हो, एक छोटा 1/4 स्पून मैंने यहाँ पे लिया है। ये स्वाद को बैलेंस रखेगा। अभी ले लेते हैं 1 चम्मच इंस्टेंट कॉफ़ी पाउडर। ये केक में फ्लेवर बहुत अच्छा लाएगा इसको डालने से, तो इसको भी बहुत ही अच्छे से छानना पड़ेगा। अभी डाल देंगे 1 कप पाउडर्ड शुगर, यानी कि चीनी को मैंने मिक्सी में पीस लिया है। इसको भी छान लेंगे, चालनी की सहायता से इसको छान लेंगे, ताकि इसमें भी कोई दाने जैसा ना रहे, कोई सॉलिड पार्टिकल्स नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे सारे जो ड्राई इंग्रेडिएंट है केक के वो रेडी हो गया है। अभी 1 स्पून की सहायता से इसको अच्छे से मिला लीजिए, नहीं तो ऐसा चम्मच भी आप ले सकते हो। सारे बेकिंग के जो मेजरमेंट के कप है वो अभी केक शॉप में, बेकिंग शॉप में आपको बहुत ही इजीली मिल जाएंगे। तो इससे क्या होता है, आप केक बनाने के टाइम परिमाप जो है वो अच्छे से ले सकते हो, क्योंकि केक बनाने के टाइम परिमाप का ही ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। चलिए अभी लिक्विड जो इंग्रेडिएंट है वो तैयार कर लेते हैं। तो पहले मैं यहाँ पे डाल दूंगी 1 कप ऑयल। यहाँ पे मैं अनफ्लेवर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। कोई भी बादाम तेल या कोई भी ऐसा तेल आप यूज़ मत कीजिए जिसमें फ्लेवर्ड हो, जैसे राइस ब्रांड ऑयल। आप यहाँ पे सनफ्लावर ऑयल यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अभी डाल देंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो 1 छोटा चम्मच मैंने वैनिला एसेंस लिया है। ये आप डाल भी सकते हो, अगर हो तो डालिएगा, नहीं तो चलेगा। अभी डाल देंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने 1 अंडा लिया है। अगर आपको वेज केक बनानी है अंडे के बिना, तो इसकी जगह आप यूज़ कीजिए 1/2 कप योगर्ट, यानी कि खट्टा दही। तो यहाँ पे मैंने इसको तोड़ के डाल दिया है। अभी इसको हैंड विस्क की सहायता से मिक्स कर लेंगे। आपके पास अगर इलेक्ट्रिक हैंड ब्लेंडर, तो उसका भी आप उपयोग कर सकते हो। मैं यहाँ पे हैंड विस्क की सहायता से इसको मिला रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा 2 इंग्रेडिएंट लिक्विड एंड ड्राई दोनों रेडी हो गया है। अभी लिक्विड को जो है ये ड्राई इंग्रेडिएंट में पूरा डाल देंगे।
ठीक है, अभी इसको मिला लेते हैं बहुत ही अच्छे से। यहाँ पे आप इलेक्ट्रिक मीटर का भी यूज कर सकते हो। देख सकते हो मेरा जो बैटर है थोड़ा सा थिक हो गया है, तो अभी मैं थोड़ा सा हाफ कप जैसा मिल्क आप यहाँ पे डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे आधा कप पानी मैं डालूंगी, ठीक है। अभी इसको मिला लेते हैं। आप इसकी जगह मिल्क भी यूज कर सकते हो। आपको ध्यान रखना चाहिए कि कोई भी लम्स इसमें ना रहे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो बैटर है वो बहुत ही अच्छा बन गया है। ऐसी कंसिस्टेंसी इसका रहना चाहिए कि जैसे मैं हैंड विस्कर उठा रही हूँ तो ये ड्रॉप ड्रॉप करके बैटर जो है गिर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने बेकिंग ट्रे ले लिया है और ऐसा बेकिंग शीट आपको बाजार में बहुत ही इजीली मिल जाएंगे। तो इसको मैंने काट के रख दिया है। तो चलिए अभी इसमें ऑयल लगा लेते। तो अभी 1 स्मॉल टीस्पून जैसा ऑयल मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अभी इसको ऐसे ब्रश भी आपको मार्केट में मिल जाएंगे, या तो आप हाथों के सहायता से भी इसको लगा सकते हो बहुत ही अच्छे से, ठीक है, ताकि ये जब ठंडा हो जाए तब केक को निकालने में बहुत ही आसानी रहेगी। तो अभी यहाँ पे मैं ये कागज जो है एकदम सही से काटा था, तो इसको मैं अंदर जो है लगा देते हैं, ठीक है। अभी इसमें भी थोड़ा सा ऑयल मैं ब्रश कर देती हूँ। तो ये रेडी हो गया है। तो अभी इसमें केक बैटर जो है वो डाल देंगे, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे केक बैटर जो है वो डाल दूंगी बहुत ही अच्छे से। बहुत ही स्मूथ है मेरा बैटर, तो ये बहुत ही अच्छे से केक मोल्ड के अंदर जा रहा है। और आपको ध्यान रखना है कि ये जो केक का मोल्ड है वो उसमें थोड़ी जगह बचनी चाहिए। जब आप बैटर डालोगे तो उसके ऊपर ऐसे आधी उंगली से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें जगह बचनी चाहिए। यहाँ पे देख सकते हो मैंने माइक्रोवेव को प्रीहीट कर लिया है। अभी मेरा जो केक मोल्ड है उसको अंदर रख दिया है। इसको एकदम सेंटर में रखना चाहिए, क्योंकि जब बेक होगा तो इसका जो मोल्ड का जो साइड्स है वो माइक्रोवेव को टच नहीं कर सकते। माइक्रोवेव के जो वॉल है उसमें टच नहीं होना चाहिए, तो इसीलिए इसको एकदम सेंटर में बिठाना पड़ेगा। तो चलिए अभी इसको बंद कर देते हैं। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने प्री हीट जो फर्स्ट प्री हीट का ऑप्शन है ये दबा के पहले से ही मैंने इसको 10 मिनट के लिए 180 डिग्री में प्री हीट कर लिया था। अभी इसको कॉन्वेक्शन मोड आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ है तो कन्वेक्शन मोड यहाँ पे आप देख सकते हो 200 में ये टेम्परेचर जो है सेट है। तो इसको फिर से कन्वेक्शन जो मोड है इसको फिर से दबाइए तो 180 हो जाएगा। फिर से दबाओगे तो और 20-20 करके टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होते रहेंगे। अभी टाइमर सेट करेंगे पहले 25 मिनट्स के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने सेट कर दिया है। कैसे करोगे, यहाँ पे 10 मिनट्स पहले 2 बार प्रेस करना है, फिर इसको 5 बार। तो ये यहाँ पे हो गया है 25 मिनट्स। अभी स्टार्ट का जो बटन है ये मैं दबा देती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मोल्ड जो है वो बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है और ये सर्कल वाइज घूम भी रहा है, ठीक है। तो अभी चलिए केक को बेक होने देते हैं। तो अभी चलिए केक जब तक बेक होता है जल्दी एक फ्रॉस्टिंग क्रीम बना लेते हैं। तो इसके लिए पहले मुझे चाहिए 1.5 कप आइसिंग शुगर। अगर आपके पास आइसिंग शुगर ना हो तो आप 1 कप शुगर पाउडर यानी कि चीनी को ग्राइंड करके वो यूज कर सकते हो, और आधा कप में आप यहाँ पे कॉर्नफ्लावर का यूज कर सकते हो, नहीं तो मैदा का भी यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं 1.5 कप डाल दूंगी। तो मैं अभी यहाँ पे डाल दूंगी आधा कप कोको पाउडर और डाल देंगे आधा कप बटर, रूम टेम्परेचर में है ऐसा। और यहाँ पे चाहिए आधा कप पानी। इस जगह आप मिल्क का भी यूज कर सकते हो। पहले इसको मिलाएंगे, फिर पानी थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा फ्रॉस्टिंग क्रीम जो है वो एकदम अच्छे से रेडी हो गया है। तो इसको अभी सजाने के टाइम यूज करेंगे।
अभी आप यहाँ पे देख सकते हो 35 मिनट्स के बाद मेरा केक एकदम रेडी हो गया है। टूथपिक से टेस्ट भी कर लिया है, कोई भी बैटर चिपकता नहीं है। तो अभी सजाने के लिए कुछ जेम्स और कुछ चोको चिप्स मैंने रख दिया है। आप चाहो तो ड्राई फ्रूट से भी सजा सकते हो, जैसे आपकी मर्जी है। जो फ्रॉस्टिंग क्रीम रेडी किया था उसको केक के ऊपर चारों तरफ से घुमा के उसको लगा लेंगे। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने पूरे चॉकलेट क्रीम को पूरे केक में लगा दिया है। अभी इसको चोको चिप्स और जेम्स के साथ सजा देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा केक जो है बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो अभी क्या करेंगे, एक चॉकलेट, डार्क चॉकलेट मैंने यहाँ पे लिया है, इसको हल्का सा ग्रेट कर लेंगे और इसको भी चॉकलेट केक के ऊपर अच्छे से सजा लेंगे और चारों ओर से हाथ की सहायता से इसको लगा लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही यम्मी सा चॉकलेट केक रेडी हो गया है। तो ये आप घर पे ज़रूर बनाइए, खाइए और खिलाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कैसा लगा। और मेरे चैनल की रेसिपीज़ अगर आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना भूलना मत।